चित्रकूट वाटरफॉल, जिसे अक्सर भारत का नायाग्रा फॉल्स कहा जाता है, छत्तीसगढ़ के बस्तर जिले में स्थित एक लुभावनी प्राकृतिक आश्चर्य है। झरना लगभग 100 फीट की ऊंचाई से नीचे गिरता है, जो हरे भरे हरियाली के बीच एक मंत्रमुग्ध कर देने वाला दृश्य पैदा करता है। मानसून के मौसम में इंद्रावती नदी घोड़े की नाल जैसी आकृति बनाते हुए सुरम्य परिवेश में डुबकी लगाती है। चित्रकूट की विशाल शक्ति और सुंदरता प्रकृति प्रेमियों और पर्यटकों को समान रूप से आकर्षित करती है, जो शहरी जीवन की हलचल से एक शांत मुक्ति प्रदान करती है। यह स्थल सांस्कृतिक महत्व भी रखता है। यहाँ प्राचीन गुफाएं और मंदिर हैं, जो इस प्राकृतिक चमत्कार में एक ऐतिहासिक आकर्षण जोड़ते हैं। चित्रकूट वाटरफॉल भारत के विविध और मनमोहक परिदृश्यों का प्रमाण है।